भाई साहब सुपरमैन, क्या करूं भाई साहब, क्या बताऊं भाई साहब। इन कीड़े मकोड़ों को जंगल में छोड़ना चाहती हूँ। कोई ट्रक है तो बताओ। ये तो छोटा पड़ गया गाड़ी। अरे बाप रे, चलो बैल को इसमें उतार सकते हैं। अरे ये क्या, ओ माय गॉड, वो सबको पैकिंग करके जंगल में छोड़ के आएंगे। चलो, ओ माय गॉड, चलो जल्दी लेना है, कचरा को डाल दो। ओ रॉकस्टार को भी लेना है, चलो। अरे ये तो जू है, हाँ यू जंगल में है। अच्छा है, अच्छा है। चलो पहले रॉकस्टार को उतारते हैं। ओ माय गॉड, खाली हो गया गाड़ी, चलो। माँ के लिए तो भर भर के लाइक करते हो, पापा तुम्हारे क्या बिगाड़े हैं। पापा के लिए एक सब्सक्राइब और लाइक करके कमेंट में आई लव यू पापा जरूर कर देना। फिर पैकिंग करेंगे। अरे चलो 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 चलो, ब्लू वेल को डालो डालो। ओ ये तो उसका बच्चा है शायद, ब्लू वेल के। हाँ सही सही सही। ओ ये पीछे क्या है, ओले ऑन योर टॉपिक, यहाँ पर हो छी। अरे बाप रे, ये तो मेंढक है, ये डॉल्फिन है। ओ दो ब्लू